क्या आपको बार बार खांसी आ रही है? तो इसे हल्के में मत लीजिए। असली कारण हो सकते हैं सर्दी, जुकाम, धूल, धुआं, एलर्जी, कफ जमा हो जाना, गैस, एसिडिटी, वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन और लंग्स की कमजोरी आदि। सर्दी, खांसी, बलगम, सांस फूलना आदि के लिए आयुर्वेद शास्त्र में तुलसी, लौंग, काली मिर्च, पुदीना, शहद, पिपली, मिलेट्टी, कंटकारी आदि बहुत ही शक्तिशाली जड़ी बूटियां मानी जाती हैं। ऐसी ही 25 शक्तिशाली जड़ी बूटियों से मिलकर बनी है आइकॉन रेमेडीज की अमृत तुलसी कफ सिरप, जिसको लेना बहुत आसान है। केवल 10 ml दिन में 3 बार लेना शुरू कर दें। ये केवल आपकी सूखी और बलगम वाली खांसी ही नहीं, बल्कि सर्दी, गले में खराश, सांस लेने में परेशानी, स्मोकर्स कफ, पॉल्यूशन से होने वाले कफ और घरघराहट आदि में भी आराम देती है। और सबसे खास बात यह है 100% आयुर्वेदिक। इसमें कोई ड्रोजीनेस नहीं होती और कोई भी आर्टिफिशियल फ्लेवर या प्रिजर्वेटिव भी नहीं है। आज ही ऑर्डर करें अमृत तुलसी। और अब ये फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और ब्लिंकिट पर भी अवेलेबल है।